हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू ऑनलाइन वीडियो क्लासेस। ओके डियर स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस वीडियो वी कंप्लीटेड द लेसन द स्टोरी ऑफ द रोड। ओके एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द न्यू वर्ड्स फ्रॉम द लेसन एंड द क्वेश्चन आंसर ऑफ दिस लेसन द स्टोरी ऑफ द रोड। न्यू वर्ड्स ऑन पेज नंबर 59। ओके, वेरी सिंपल न्यू वर्ड्स आर देयर। एक्चुअली वी न्यू द मीनिंग ऑफ दीज वर्ड्स। न्यूज़पेपर, यू नो व्हाट इज मीन बाय न्यूज़पेपर, कुकुम्बर्स। ओके, न्यूज़पेपर मतलब हमारे घर पर जो आता है, हर रोज हम पढ़ते हैं, उसे वर्तमान पत्र भी कहा जाता है। कुकुम्बर का मतलब पता है आपको। उसके बाद कैबेज मतलब क्या, पोटैटोज, रेडिश, कॉलीफ्लावर और फुलिश, ये सब वर्ड्स के मीनिंग ऑलरेडी आपको पता है। कॉलीफ्लावर का मतलब क्या है, रेडिश का मतलब क्या है, पोटैटोज क्या है, ये सब आपको क्या करना है, सिर्फ राइट कर कर लाना है। ओके, राइट करो, राइट इन योर नोटबुक। ओके, नाउ टर्न द पेज and see on page number 60. First number question is, what sounds do you hear on the road in the morning? Okay, in the lesson, what sound do you hear on the road in the morning? कौन कौन से आवाज सुने हैं? In the morning, we hear the sound of birds, vegetable man, newspaper boys, bicycle horn, newspaper boys, bicycle horn, and the talks of school children. Okay, all these sounds we heard in the lesson. Okay, next question, what is the vegetable man selling? We know that which vegetable he is selling. He is selling peas, cauliflower, cabbage, carrot, radish, cucumber and potato. All these vegetables he was selling. Now third number, why is the road annoyed with crow? With the crow. Okay, last word or the last sentences of the lesson, can't you see, you foolish bird? That time that road was annoyed or angry. I am wide awake. The road is annoyed. Why was he annoyed? Because with the crow, it is waking up the road again and again. But the road is already wide awake. मतलब वो crow क्या कर रहा था? उसे बार-बार उठा रहा था. लेकिन हम देख सकते हैं कि road क्या हुआ था? Already उठ चुका था. Okay, now next, here you can see talk time. Some cross, like zebra crossing, is given there. First of all, stop, look, and listen. What you need to do? Stop, look, and listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet. Okay, what you need to do whenever you cross the road? First of all, stop there. If you want to cross the road, stop one side of the road, then look both the sides. Okay, right side, left side, front side and back side also, all the four sides you can see. Then listen the sound of or horn of the vehicles, cars and other vehicles also. Okay, and then what you need to do, then you see the there is no vehicle is there, then you can cross the road using your eyes. First of all, you see the vehicles are there. If the vehicles are not there, then you hear the sounds of vehicles horn, then use your feet and cross the road. पहले क्या करना है? चारों तरफ देखना है, गाड़ी आ रही है कि नहीं. उसके बाद आपको मतलब आईज का यूज करके आपने देखा है चारों तरफ कोई भी गाड़ी नहीं, तो उसके बाद आवाज सुनना है, हॉर्न सुनना है, किसी हॉर्न गाड़ी का आवाज आ रहा है, हॉर्न का आवाज आ रहा है क्या. और उसके बाद आपके जो फीट यूज कर कर आप क्या करना है, आपको क्या करना है, रोड क्रॉस करना है. ओके, टॉक अबाउट हाउ यू वुड क्रॉस द रोड. आप किस तरह से रोड क्रॉस करोगे? वी शैल फर्स्ट स्टॉप, देन लुक टुवर्ड्स आवर लेफ्ट, देन राइट, एंड देन लिसन इफ एनी साउंड ऑफ द ट्रैफिक कुड बी हर्ड, एंड देन क्रॉस द रोड. ओके, एज इट इज व्हाटएवर वी डिस्कस, वी शैल स्टॉप फर्स्ट, देन लुक टुवर्ड्स लेफ्ट एंड राइट एंड फ्रंट एंड बैक साइड आल्सो. And then we heard the traffic sound or the traffic or the RTO is there. Okay, road tax officer is there. And you can also heard the whistle of that officer and then cross the road. Okay, next, can you make the sound which you hear when you walk on the road? Talk about them. Okay, here the sounds you heard on the road, like we just discussed about the vegetables man, newspaper boy, newspaper boy's cycles,
horn, then other birds and animals sound. Whatever the sounds you hear when you walk on the road, can you make the sounds? क्या तुम वो आवाज निकाल सकते हो? तो उसके बारे में क्या करनी है, बातचीत करनी. बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, अलग अलग आवाज निकाल सकते हैं, जैसे कि क्रो, स्पैरो, डॉग, कैट, इनकी आवाज निकालते हैं. तो वो आप ट्राई कर देख सकते हैं. एंड नाउ नेक्स्ट, यूज कैन एंड कैन नॉट अल्टरनेटिवली इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. ओके, व्हाट यू नीड टू डू, फर्स्ट ऑफ ऑल इफ यू राइट द कैन हियर, देन नेक्स्ट सेंटेंस कैन नॉट, देन नेक्स्ट सेंटेंस कैन, नेक्स्ट सेंटेंस कैन नॉट. एक पहले कैन लिखा और उसके बाद कैन नॉट लिखना है, फिर से कैन लिखना है, उसके बाद फिर से कैन नॉट लिखना है, और फिलिंग द ब्लैंक्स क्या करनी है आपको, भरनी है. फर्स्ट ऑफ ऑल आई कैन हियर द साउंड्स ऑफ कार, देन यू नीड टू राइट आई कैन नॉट हियर इन द ट्रेन, कैन नॉट हियर द ट्रेन व्हिसल, आई कैन हियर द विंड ब्लो, आई कैन हियर द क्लॉक, सॉरी आई कैन नॉट हियर द क्लॉक, आई कैन हियर द साउंड ऑफ फीट, आई कैन नॉट हियर द साउंड ऑफ मूविंग चेयर्स, एंड आई कैन हियर द डॉग्स बार्किंग. ओके, सिंपल है. अल्टरनेटिवली कैन और कैन नॉट यूज करना है. पहले में कैन यूज किया तो दूसरे में कैन नॉट यूज करना है, थर्ड में कैन, फोर्थ में कैन नॉट, फिफ्थ में कैन, सिक्स्थ में कैन नॉट. ओके, नाउ ऑन पेज नंबर 61 देयर इज वन सॉन्ग, द बस. ओके, लेट्स सिंग द सॉन्ग. यहाँ पर एक गाना दिया है, आप वो गाकर भी देख सकते हो, मैं आपको शॉर्ट में सुना देता हूँ, आप वो ट्राई कर सकते हो घर पर. See on page number 61. The wheels on the bus go round, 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 and round, round, round. The wheels on the bus go round, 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 all through the town, all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 and beep, beep, beep. The wipers on the bus go swish, the wipers on the bus go swish, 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 swish. The money on the bus goes clink, clink, clink. Clink, clink, clink. The babies on the bus go wah, wah, wah. Wah, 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 wah. The driver on the bus say move one bob, move one back, on move one back. The bell on the bus goes ding, ding, ding. Ding, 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 and ding, ding, ding. The windows on the bus go up and down, up and down, and up and down. Okay, you can sing this song like this. Aap wo song is tarah se ghar par ga bhi sakte ho. Okay, now next, tea time. Sorry, team time and let's act. Acting कर दिखानी है आपको यहाँ पर. Here the situation is given, the race. I am going home in a bus. Okay, every day when you are the school is over, then you go to home in your bus. जब आपकी school खत्म होती है, school छुटती है, तो bus में जाते हो. तो there is a railway station along railway alongside the road. Look, there is a train going. ट्रेन कमिंग, आई टेल द बस ड्राइवर गो फास्ट. मतलब बच्चे क्या करते हैं, जब बस में बैठे होते हैं तो एक दूसरे के साथ रेस लगाते हैं, देखो हमारी बस आगे जाएगी, तुम्हारी बस आगे जाएगी, एक साथ दो तीन बस होती है. तो इस तरह से यहाँ पर भी एक ट्रेन है और वो ट्रेन क्या कर रही है, वहाँ पर आ रही है, और वो बस ड्राइवर को बच्चा बोल रहा है कि चलो फास्ट चलो, ट्रेन से भी ज़्यादा जोर से चलो, गो फास्टर दैन द ट्रेन. बट द ड्राइवर स्लोज डाउन, लेकिन ड्राइवर ने क्या किया, बस का जो स्पीड है वो कम कर दिया. एंड देर इज अ रेलवे गेट. व्हाई ही स्लो डाउन द ट्रेन, बिकॉज देर इज अ रेलवे गेट. एंड द ड्राइवर सेड आई मस्ट स्टॉप देयर बिकॉज द ट्रेन विसस लाउडली एंड इट सेड आई एम फर्स्ट. ओके, जब भी ट्रेन होती है, बस जैसे हमने अभी देखा, जब रोड क्रॉस करना होता है तो हमें चारों तरफ देखना होता है, दोनों तरफ और आगे पीछे भी. तो वो जो बस ड्राइवर, उसने भी यही किया. तो आगे रेलवे जो गेट है, रेलवे गेट था, इस वजह से उसने अपनी गाड़ी क्या हुई, उसने अपनी गाड़ी क्या की, बस क्या की, रोक दी. अगर नहीं रोकता तो वो एक्सीडेंट हो सकता है. तो ये जो रूल्स है, ट्रैफिक रूल्स को हमें फॉलो करना चाहिए. तो बच्चे तो रेस लगा रहे थे, बच्चे ऐसे करना चाहिए क्या, नहीं. तो वो जो रेलवे यहाँ पर बोल रहे कि मैं फर्स्ट में जीत गई हूँ. ओके, तो ये एक्ट कर देखना है. कुछ एक बस ड्राइवर बन सकता है, एक बच्चा बन सकता है, एक गेट बन सकता है, अलग अलग जो पार्ट्स दिए वो पार्ट्स यूज कर पार्ट्स आप बन सकते हो और घर पर आप ये ट्राई कर सकते हो. नाउ लास्ट ऑन पेज नंबर 62, लुक एट द पिक्चर एंड राइट फोर सेंटेंसेस अबाउट व्हाट यू सी. ओके, हियर वन सेंटेंस इज गिवन, आई कैन सी अ ट्री. ओके, एंड नेक्स्ट वर्ड थ्री सेंटेंसेस यू नीड टू राइट. यू कैन राइट
I see cars and trucks on the road. I see road and zebra crossing. And I see a tree near the road. And I see a river near the road. Okay, if you see other things, you can write other things also. And you can make other sentences also. अगर आपको देखकर कुछ अलग sentences सोचते कुछ अलग सोचता है तो आप वहां पर वो sentences लिख सकते हैं. Okay, so dear students, the story of the road over explanation over new words and question answers over in today's video. Hope so you understood whatever we discussed. And if you have any difficulty, then you can ask me. So dear student, today we stop here. Thank you very much.